हिचकी अगर किसी को आ रही हो, इसका घरेलू इलाज से कुछ इलाज लिखे हुए। नंबर 1, 2 लौंग मुंह में डालकर उनका रस चूसे। नंबर 2, थोड़ी सी हल्दी या थोड़ा सा जीरा पानी के साथ निगल ले। मूली या गन्ने का रस पी ले। गाजर को पीस कर सूंघ ले। आम के दरख्त के पत्ते जलाकर धुनी ले लीजिए। नंबर 6, अगर बच्चे को बार बार हिचकी आ रही हो तो थोड़ा सा शहद चटा दीजिए। इंशाअल्लाह हिचकी फौरन बंद हो जाएगी।